ग्रिप्स हैं। ये 2 ग्रिप हैं, 2 ग्रिप निकालने हैं यहाँ से, स्टीयरिंग निकल जाएगा अपना। ये देखिए गाइस अपनी चासी आ गई पूरी बाहर। ये 4 नट अपना। अपना स्टीयरिंग हो गया अलग। 10 नंबर का देखिए। अब देखो टाइल लग तोड़ के लैंप इधर कर दो अपना। ये देखिए गाइस, अब अपना प्ले देखिए। अब इसका हम बूस्ट डलवाएंगे इसका हम। रुक जा। ये देखिए गाइस, अपना ये आ गया अपना बूस्ट। ये बूस्ट खराब है। ये आ गया अपना बूस्ट। ये बूस्ट खराब है, इस करके प्ले आ रही है अपनी। ये देखिए हमने बूस्ट डलवा दिया, हमने इसका स्टीयरिंग का प्लास्टिक का डलवा दिया खराब से बनवा के। ठीक है जी, ऐसा प्लास्टिक का बूस्ट बन जाता है। अब इसको हम फिट करेंगे। ये अपने बोल्ट हो गए टाइट। स्टीयरिंग इसका फिट यहाँ पे। ठीक है जी, हमने कर दिया अपना बाल जॉइंट फिट। कर देते लोग। बस चैसी अंदर करो। ये देखिए, अब इसमें प्ले है नहीं अपनी, पहले प्ले थी अपनी। ठीक है जी, अपनी प्ले खत्म हो गया बस।